बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आई हूँ एक नई रेसिपी के साथ जिसका नाम है चिकन पेशावरी यखनी। अब चिकन पेशावरी यखनी यखनी नहीं बल्कि दवाई है कि मेरी अपनी बड़ी तबीयत ख़राब थी। मैंने सोचा मैं अपने लिए बना रही हूँ तो क्यों ना आप लोगों के साथ भी रेसिपी इसकी शेयर करूँ। तो सबसे पहले हमें चाहिए मुर्गी। अगर आपके पास देसी हो तो देसी यूज़ करें, नहीं हो तो फिर ये भी यूजुअल है। आधा किलो के करीब मैंने इसकी बड़ी बड़ी पीस करवा के बोटियाँ ले ली। एक मीडियम साइज़ का मैंने प्याज कट कर लिया, एक तेज़पात, दालचीनी, एक हरी इलायची, 3 से 4 गोल वाली काली मिर्चें, 1 से 2 लौंग, साबुत धनिया, सौंफ और ज़ीरा। ये 1 टेबल स्पून है ये। और हाफ़ टेबल स्पून मैंने जिंजर पेस्ट लिया था और हाफ़ टेबल स्पून मैंने गार्लिक पेस्ट लिया था। काली मिर्चें, नमक और हल्दी। तो चलते हैं अब इसको बनाने की तरफ। 1 टेबल स्पून मैंने ऑयल लिया, फिर मैंने इसमें चिकन डाला। चिकन के बाद मैं इसमें साथ ही प्याज डाल दूंगी। अब इन दोनों को अच्छी तरीके से मैं मिक्स करूंगी। अब साथ ही मैं इसमें सारे मसाले डाल दूंगी। अब हम इसे मिक्स करेंगे, उसके बाद इसमें पानी डालेंगे। 8 से 9 ग्लास हम अब इसमें पानी डालेंगे। अब हम इसका एक उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। अब हम इसे 30 मिनट्स के लिए ढक कर रख देंगे ताकि हमारी यखनी अच्छी तरीके से पक जाए। यखनी हमारी तैयार है। अब हम इसे छान लेंगे। यखनी हमने छान ली। मज़ेदार सी हमारी यखनी तैयार है। अगर आप दवाई नहीं खाना पीना चाहते तो प्लीज़ इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपने गले को सुकून दीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। दुआओं में याद रखिएगा। आने वाली वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। फ़ी अमानिल्लाह।